जो हम लोग ओम्स लॉ पढ़े थे, आज हम लोग वेरिफिकेशन ऑफ ओम्स लॉ पढ़ेंगे। पहले वेरिफिकेशन ऑफ ओम्स लॉ। ओम्स लॉ गिव्स द रिलेशन बिटवीन ओम्स लॉ गिव्स द रिलेशन बिटवीन पोटेंशियल डिफरेंस करेंट एंड रेसिस्टेंस। इट मीन्स फ्रॉम ओम्स लॉ वी कैन फाइंड द वैल्यू ऑफ रेसिस्टेंस। हाउ इट इज वेरीफाइड? Without verification, any law cannot be applicable. So first of all, you learn about its verification. For it's verified by experiment. That is experimental verification of Ohm's law. Experimental verification of Ohm's law. For this, Ohm's make a circuit. In this circuit, the value of potential difference is changed continuously. That is, here is ammeter, here is resistor. This is connected by a voltmeter, and now this is a plug key. Okay. Key is closed here, so current flows in the circuit from positive to negative terminal. This battery source of current gives the value of potential difference, and it is measured by here because voltmeter always connected in parallel and ammeter is connected in series. In this law, we use resistor, that is variable resistance here. We use variable resistance, resistor. In the resistor, one end is free and one end is connected to the current, to the plug key, and then to the source of current, that is battery. So connected hota hai. Now we can change the value of potential difference. Hum log source ko change karte hain. Suppose if you take 2 volt, that is V here, the value of V is 2 volt, and it gives the value of current in ampere, that is 0.5 ampere. Then you can find the value of resistance by V by I, that is 2 by 0.5, that is 24 ohm. Now you change the value of V, that is, if you suppose you take 4 volt and the current is 1.0, that is 1 ampere, then again V by I is 4 by 1.0, that is 4 ohm. Again, at least you can take 3 values, that is, if you take 6 volt and the value of current is 1.5 ampere, then you see here that the value of resistance is 6 by 1.5, that is 4 ohm. Now, in this condition, you can find the value of resistance is constant. Yani, resistance ka value hamesha aapka 4 ohm hi aata. मे भी हो सकता है आपका 4 ओम नहीं आए, 3.9 आए, 3.8 आए, इट मीन्स अप्रॉक्सीमेटली आपका 4 आएगा. दिस इज इट मीन्स देर इज एक्सपेरिमेंटल एरर ऑल्सो टेक्स प्लेस, दैट इज इफ देर इज एरर इन अमीटर और इन वोल्ट मीटर, देन द वैल्यू ऑफ रेसिस्टेंस डिफर बाई 0.1, 0.2, दैट कैन बी टेकन. नाउ फॉर दिस वी कैन ड्रॉ अ ग्राफ between V and I. हम लोग potential difference और current के बीच हम लोग graph को draw करते हैं. If you draw a graph between V and I, then you can find that the slope of graph is a straight line that gives the value of resistance. It means the value of resistance is always constant here. From this, in that way, Ohm verify the law. Verify his law, that is, if it means the value of resistance is depend on the value of potential difference and current. It means current is directly proportional to potential difference, or potential difference is directly proportional to current.
ये तो आपको ओम सौ का वेरिफिकेशन हो गया। फिर हमने पिछले भी क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था कि वैल्यू ऑफ रेसिस्टेंस, एट व्हाट फैक्टर द वैल्यू ऑफ रेसिस्टेंस डिपेंड्स। द वैल्यू ऑफ रेसिस्टेंस डिपेंड्स ऑन फोर्स फैक्टर, दैट इज हम लोगों ने पढ़ा था कि रेसिस्टेंस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द लेंथ ऑफ कंडक्टर। एयर किसको रिप्रेजेंट करता है? लेंथ ऑफ कंडक्टर, लेंथ ऑफ कंडक्टर, यानी इफ द लेंथ ऑफ कंडक्टर इज इंक्रीज देन द वैल्यू ऑफ रेसिस्टेंस ऑल्सो इंक्रीजेस। सेकेंड इज द वैल्यू ऑफ रेसिस्टेंस डिपेंड्स ऑन एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, दैट इज थिकनेस ऑफ द वायर, है ना। ए रिप्रेजेंट एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, इट मीन्स रेसिस्टेंस इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, यानी वायर जितना आप ठीक लीजिएगा वायर का थिकनेस जितना एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन रिप्रेजेंट करता है वायर के थिकनेस को, ये हमारा एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन होता है जिसको हम लोग पाई आर स्क्वायर से रिप्रेजेंट करते हैं, या सर्कुलर एंड होता है हमेशा वायर का जो क्रॉस सेक्शन होता है दैट इज सर्कुलर एंड इट इज रिप्रेजेंटेड बाय पाई आर स्क्वायर। सो इफ यू टेक ठीक वायर मीन्स इट हैज लेस रेसिस्टेंस, इफ यू टेक थिन वायर उसका रेसिस्टेंस हाई होता है, यानी थिकनेस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। एंड थर्ड इज, और तीसरा आपका होता है टेम्परेचर। टेम्परेचर ओम्स की लॉ में, ओम्स ने अपने लॉ में पहले ही बताया था कि ओम्स लॉ इज एप्लीकेबल व्हेन द टेम्परेचर इज कांस्टेंट। अगर टेम्परेचर ज़्यादा होता है टेम्परेचर का वैल्यू वैरी करेगा, रेसिस्टेंस का वैल्यू भी वैरी करता है। इफ द टेम्परेचर इज इंक्रीज्ड द वैल्यू ऑफ रेसिस्टेंस ऑल्सो इंक्रीजेस। एंड द फोर्थ इज नेचर ऑफ मटेरियल, यानी डिफरेंट मटेरियल्स हैव डिफरेंट रेसिस्टेंस, यानी मटेरियल के नेचर पर भी डिपेंड करता है हमारा क्या, हमारा रेसिस्टेंस का वैल्यू। कॉपर का अलग रेसिस्टेंस होगा, एल्युमिनियम वायर का अलग होता है, सिल्वर वायर का अलग रेसिस्टेंस होता है, हर एक वायर का अलग अलग रेसिस्टेंस होता है। नाउ इफ यू कंबाइनिंग वन एंड टू, यू सी हियर दैट आर इज प्रोपोर्शनल टू एल बाई ए। इफ यू चेंज द साइन ऑफ प्रोपोर्शनलिटी टू इक्वलिटी देन आर इज इक्वल टू रो एल बाई ए, फेयर रो इज अ कॉन्स्टेंट। रो आपका क्या हुआ, इसको हम लोग रो बोलते हैं, रो इज अ कॉन्स्टेंट या एक कॉन्स्टेंट होगा जिसको हम लोग क्या कहते हैं, इज कॉल्ड रेसिस्टिविटी, यही हमारा रेसिस्टिविटी होता है। यानी ओम्स लॉ से हम लोग क्या फाइंड कर सकते हैं, हम लोग रेसिस्टिविटी को भी निकाल सकते हैं, यानी आर इज इक्वल टू रो एल बाई ए होगा। अब आप यहाँ एक चीज और देखोगे कि द वैल्यू ऑफ रो, रो का वैल्यू हम लोग कैसे निकाल सकते हैं, यानी रो इज इक्वल टू आर ए बाई एल होगा। इसकी अगर आप ऐसा यूनिट निकालना चाहोगे तो ऐसा यूनिट ऑफ रो क्या होगा, आर के लिए हम लोग ओम लिखेंगे, ए के लिए हम लोग मीटर स्क्वायर लिखेंगे और बाय मीटर करते हैं तो हमारा ओम मीटर। Thank you.